मुझे पता तेरा पापा क्या है। बताओ मेरी प्रॉब्लम क्या है? तुझे लग रहा मैं तेरा शेयर वरुण को दे रहा हूँ। Do you really mean what you said, पापा? या मुझे हर्ट करने के लिए बोल रहे हो? The fact is Varun is more disciplined. He is capable. He is in control. मेहनत करता। वरुण वो है जो तो कभी बन नहीं सकता।